तो गाइस हमने आपको बोला था कि हम नेक्स्ट वीडियो में आपको साउंड चेक कराएंगे, तो अभी हम इसका आपको साउंड चेक कराते हैं। बहुत कर्रा साउंड निकाल रही है। जल्दी जल्दी विजिट करें और हमें सपोर्ट दिखाएं कि हम नेक्स्ट वीडियो में कुछ न्यू अपडेट दें आपको। गाइस जो भी भाई साइलेंसर लगवाना है वो इस एसी का ही साउंड लगवाए, ये बहुत अच्छा साउंड निकालती है।